हमारा आज का नाश्ता है। ये नाश्ता है, कुछ रात का रोटी बचा हुआ है, वो चाय बन रहा है। ये चाय बन रहा है, ये नाश्ता करेंगे। रात का रोटी बचा हुआ है, उसके बाद दोपहर का कुछ बनेगा आज विशेष। ये बाहर खड़े हैं पार्किंग में हम लोग। अभी लोडिंग का प्रोग्राम नहीं है, गाड़ी खाली किए हैं। ये बाहर खड़े हैं हम लोग अभी, बगल में पेट्रोल पंप है। ये नाश्ता मुढ़ी तो इसको इकट्ठे मिला देते हैं साथ में। ये हो गया बंगाली नाश्ता। ये लड़का बंगाल से है, सकल आदिवासी है लेकिन बंगाल से है। आज का खाना बन रहा है। ये दोपहर का खाना बैगन लाएगा। आज कुछ वैरायटी बनाने के लिए सोचे हुए हैं, देखते हैं क्या क्या बनेगा आज। आज दिवाली का बनाएंगे। ये भून चुका है, अब ये मसाला थोड़ा सूखा ही बनाना है। खीर बनाने का टारगेट है, देखते हैं कैसा बनता है। ये चावल है, ये भी भूंजी निकाला गया था तल के। पपड़ी है, खाया जाता है नाश्ता में। आवाज़ तो सुन रहे हैं आप इसका, कैसा आवाज़ है। पूरा खर खर आवाज़ है। ये देखिए लगा निकाल रहा है सब्जी। हम लोग का यही दिवाली है, घर के बाहर है, हम लोग के लिए यही दिवाली है। हो जाएगा थोड़े थोड़े दो, खीर भी है। अब हम लोग गाड़ी वाला देखिए बाहर में है, हम लोग के लिए यही दिवाली है। हम लोग कहाँ जाने वाला है, यही हमारा घर है, यही दिवाली है। ये देखो खीर
डालो, अब क्या करेगा? एक चम्मच देना, ज़्यादा नहीं, बस। ये देखिए, हमारा दिवाली का ये कचौड़ी बन के रेडी है। इसको ढक दो, इसका ढक्कन ले, इसको भी रख दो। ये देखिए कितना पूड़ी है, कचौड़ी जो भी बोला जाए, ये खाना। और ये खा रहा लड़का, ये देखिए। चलो श्री गणेश करो। ये लड़का, ये देखिए पहले खीर को ही मारा है, सबसे पहले सब्जी मारेगा। रेडी 1 2 3। चलो खाओ, मिठास बताओ कैसा है खीर का मिठास। उधर से मुंह घुमा खाओ, चाहे इधर से खाओ, जाना तो पेटे में है। ठीक है मीठा।